आज हम आपके लिए बड़ा ही असरदार और घरेलू उपाय लेकर आए हैं। अगर आपके गले में कफ की वजह से खांसी या जुकाम है तो ये दवा आपके लिए बड़ी ही मददगार होगी। 50 ग्राम मुलेठी और काली मिर्च के बीच से 25 दानों को लेकर भून ले और इनका पाउडर बना लें। इसके बाद पिघले हुए 100 ग्राम गुड़ में उस पाउडर को मिलाकर गोलियां बना ले और इसका सेवन सुबह शाम करने से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। ऐसे ही घरेलू और असरदार उपाय जानने के लिए जुड़े रहिए संचार न्यूज़ के साथ।